अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग करते हैं जी शुरू। दोस्तों, आज जा रहे हैं रोई, और रोई की इस वक्त हालत जो है काफ़ी खस्ता है। जन्नत वल नू जान लगे सी रोइयां वल नू मुड़ के आ गए क्योंकि बारिशें पड़ चुकी हैं और इस वजह से ये देख सकते हैं मुंजी भी काफ़ी ख़राब हो चुकी है। तो ये आप देख सकते हैं कि बारिश की वजह से बेमौसमी बारिश यानी कि ये पकी हुई है। तो इस वक्त ये बारिश हुई है तो इस वजह से ये काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो चुकी है। पकी हुई मुंजी बिल्कुल तकरीबन तकरीबन ख़राब हो चुकी है और इस वजह से ये गीला है नीचे। इस वजह से जो हार्वेस्टर हैं वो भी नहीं आ रहे। अच्छा दोस्तों, हम आए हैं चुंडे, और चुंडा काम ये है कि ये कासम है सलमान का भाई, इसने अपना बैंक अकाउंट खुलवाना, तो इसके साथ आना पड़ा क्योंकि इसको पता नहीं था, इसलिए वो बोल रहा था कि मेरे साथ आए। तो अब इसका अकाउंट खुलवाना है। अकाउंट क्यों खुलवाना है? क्योंकि सब बाहर चले गए हैं, सलमान भाई, रिजवान भाई, इकरम भाई, अबू बकर, सभी बाहर चले गए हैं। और अब भी जैसे सारा माल है इस बंदे को आएगा सामने भाई। हाँ जी, ये बंदा है, इसको सब माल आएगा, इसलिए इसका बैंक अकाउंट खुलवाना है। तो इधर कॉपी करवाने हैं। काफ़ी दिन बाद शुरू किया है। और ये चावल जो हैं यानी कि मुंजी ये वाली रेडी हो चुकी है, और ये इसको छत के ऊपर डालना है क्योंकि धूप लगी हुई है माशाल्लाह। और धूप में इसे सुखाना पड़ता है, बाद में इसे चावल के लिए ले जाना पड़ता है और उधर छुड़ाने पड़ते हैं। बाद में चावल बनते हैं, पहले इसको धूप में सुखाना पड़ेगा। तो ये अभी गीली है, थोड़ी थोड़ी इसमें मॉइस्चराइज होता है, तो वो इसमें ख़त्म करना है। ये अब्दुल हनान बाजा साहब इसको भरेंगे, थोड़े में भरोगे। चलो शाबाश, ये बड़े काम करता है बच्चा, भतीजा मेरा अब्दुल हनान। दोस्तों, वेलकम बैक टू व्लॉग। तो काफ़ी दिन से व्लॉग नहीं किया, तो व्लॉग दोबारा से कर रहे हैं। और मैं जा रहा हूँ चुंडे, और जब भी जाते थे सलमान भाई के साथ जाते थे, याद आ रहा है मुझे रास्ते में। तो सलमान साहब तो दुबई चले गए हैं, तो अब अकेले ही जाना पड़ेगा, और कुछ ये छोटे मोटे काम है करके वो करने जा रहे हैं। तो फिर मिलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जो काम पड़ता है आपको पता है कि वो एटीएम में पड़ता है। तो एचबीएल एटीएम में हम आ चुके हैं। तो कोई भी काम करना तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये ज़रूरी है। कामकाज की वजह से कुछ व्लॉग ज़्यादा नहीं कर सके, और आज का व्लॉग मेरे ख्याल से इधर ही एंड करना पड़ेगा। शाम पड़ गई है, रात पड़ गई है, और इंशाल्लाह ताला अब रेगुलर वीडियोस आपको मिलती रहेंगी, व्लॉग्स वगैरह मिलते रहेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये धान की फसल कटाई हो रही है, और मैंने ये भी बताया है आपको कि इस वक्त फसलों में पानी खड़ा है, इसलिए हार्वेस्टर वगैरह नहीं वो काट रहे। तो इस वजह से भी वो खुद ही ज़्यादातर लोगों को काटनी पड़ रही है, और हमने भी खुद ही कटाई करके उसको यानी कि झाड़ा है। और ये आप देख सकते हैं कि ये ढेर लगा हुआ है कि ये मुंजी लेकर आए हैं। दोस्तों, जो सुखाने के लिए इसको छत के ऊपर डाल दिया है, तो इंशाल्लाह ताला ये सूखेगी तो इसको छुड़ाएंगे, चावल लेकर आएंगे। बाकी अब आपको इंशाल्लाह ताला रेगुलर वीडियोस वगैरह आपको मिलती रहेंगी। और हमारे स्टूडियो में ही ये वाली मुंजी हमने रखी हुई है, थोड़ी उसी गई थी, एक एकड़ की ये जो मुंजी है। दोस्तों, मिलते हैं इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट व्लॉग में। दुआओं में याद रखिएगा। आपका दोस्त और होस्ट खजर हयात। अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।